પ્રભુની ભૂમિના આશીર્વાદ અને તાઈ મહારાજના આશીર્વાદ આપણે પ્રશ્ન શરૂ કરીએ. પ્રશ્નમાં હું એક એક જણનું નામ લઈને અને કહું કે રીટાબેન ઓર્ગેનાઇઝ કરશે. હું પ્રશ્ન પૂછું અને પછી રીટાબેન એક એક જણનું નામ લે, એવું બની શકે? કારણ કે હું બધાને હજી ખબર નથી પડતી મને કોણ કોણ છે કોણ કોણ નથી. તો મહેફૂઝ પ્રશ્નપત્ર જરા હા એમને મોકલેલો છે. બધા ચેટ ઉપર જો બધા પ્રશ્ન મોકલેલા છે. હા હિન્દીમાં લખ્યું છે. હા મહેફૂઝ પ્રશ્ન લિખ દેના. હા હિન્દીમાં લખ્યા છે. હા હું આમાં હું તમ હું વાંચું છું. રિવ્યુ તત્વાર્થ સૂત્રનું આપણે કરીએ એટલે રિવિઝન કરી રહ્યા છીએ કે આપણે ચર્ચા કરીએ કે ફરીથી જોઈએ કે આપણને કેટલું એમાંથી થોડું ઘણું સમજાનું છે કે નહીં. પહેલો પ્રશ્ન છે, આત્મા કે પાંચ ભાવો કો બતાને વાલા સૂત્ર કોણ સા? હવે રીટાબેન તમે પૂછો. અભયભાઈ હેલો. હા બોલો. અભયભાઈ હાજી પ્રશ્ન પૂછો. આત્મા કે પાંચ ભાવો કો બતાને વાલા સૂત્ર કોણ સા? અભય બોલો. મન પર્યાય કેવલી જાનસ. બોલો. અભયભાઈ નથી, વી કાન્ટ હિયર યુ. ઓકે તો મતિ સૂત્ર અવધિ. પછી બીજાને પૂછો સાધનાજી મહારાજ. હા બીજાને પૂછો. ઓકે સંધ્યાબેન, ચંદ્રવદનભાઈ પેલું સૂત્ર પેલું. હા બોલો બોલો. ઔપશમિક કક્ષાયિકો ભાવો મિશ્રશ્ચ જીવ યશ્વત તત્વ મોદઈ કપારિણા ની કૌચ. અબ દૂસરા પ્રશ્ન હૈ, સ્વતત્વ કા અર્થ ક્યા હૈ? પહેલે સૂત્ર મે જો સ્વતત્વ શબ્દ હૈ ઉસકા અર્થ ક્યા હૈ? કુમકુમબેન સ્વતત્વનો વર્ષે પણ ભૂલી ગઈ. બીજાને પૂછો. ભરતભાઈ અનમ્યુટ. ભરતભાઈ અનમ્યુટ. સોરી. જય જીનેન્દ્ર. કેબન સેચ ઝૂમ કરસો ધ પેપર ઓર યુ કાન્ટ ડુ ઇટ? આઈ કાન્ટ બીકોઝ ઓલ આ કેશ કે કે. ઓકે મેફોસ ધેટ્સ નંબર 2. હા થેન્ક યુ મેફોસ. થેન્ક યુ.
दीन वाष्टा दौशक दौशक विंशति त्री बेदा यथाक्रमम बीजू सूत्र नहीं बोलवानो स्वतत्व शब्द छे तो ये स्वतत्व नो अर्थ बतावानो छे स्वतत्व नो अर्थ शू छे ये आत्मा ये आत्मा ये स्वतत्व छे और बाकी नु बधु पर छे बराबर तमे पोतानो अर्थ करी दीधो छे जी जी सॉरी पण हा स्वतत्व नो अर्थ आ सूत्र नी अंदर मा हूं बतावी दऊ छु के आत्मा नो लक्षण छे जेवी रीते उपयोगो लक्षणम कीधु छे उपयोग आत्मा नो लक्षण छे एवी ज रीते आ पांच भावो जे छे ई पण आत्मा ना छे एटले औपशमिक भाव के क्षायिक भाव के क्षायक्षमिक के औदयिक आ जे भावो छे ई अजीव मा नथी धर्मास्थी अधर्मास्थी आकाश के काल के उद्गल कोई मा पण आ भावो नथी आ भावो सेना मा होय आत्मा मा એટલે આ આત્માનું સ્વતત્વ છે એટલે આત્માનો આ લક્ષણ છે ઉપલક્ષણ એક ઉપલક્ષણ હોય છે ને એક લક્ષણ હોય છે તો આ આત્માનું લક્ષણ છે જેવી રીતે અગ્નિનો લક્ષણ છે કે એ પ્રકાશ આપે અને જલાવે આ એનો લક્ષણ છે અને એનો ઉપલક્ષણ છે જેવી રીતે ધુઓ અગ્નિ હોય જ્યાં અગ્નિ હોય ત્યાં ધુઓ હોય આ એનો ઉપલક્ષણ કહેવાય અગ્નિ વગર ધુઓ નથી થતો તો આ એનો ઉપલક્ષણ છે એવી જ રીતે આ આત્માનો ઉપલક્ષણ છે એટલે આત્માની અંદર કોઈ વખત ઔદયિક ભાવ હોય કોઈ વખત ઔપશમિક હોય કોઈ વખત ક્ષાયક્ષમિક હોય કોઈ વખત ક્ષાયિક હોય ઠીક હવે ત્રીજો પ્રશ્ન સાધનાજી મારા એક ક્વેશ્ચન છે મતિન વંદામી પારિણામિક ભાવ પૂદલ દ્રવ્ય નો બી થાય કારણ કે એનો સ્વભાવ છે કંઈક એટલે પણ આઈ માઇટ બી રોંગ સ્વતત્વ વચ્ચે મૂક્યું છે બરાબર છે તમે જે કહો છો એ બરોબર છે પણ સ્વતત્વ વચ્ચે મૂકીને પછી ઔદયિક પણ લીધું છે ને બરાબર છે સ્વતત્વ એટલે ઉપલક્ષણ છે અને પારિણામિક ભાવ જે છે એ ઉપલક્ષણ નથી પારિણામ જેવી રીતે જીવ નો જીવત્વ જીવત્વ એટલે ચેતન ચેતન એટલે જ્ઞાન જ્ઞાન અને આત્મા જુદા નથી હોતા ઠીક છે એનું પછી આપણે પાછું ચર્ચા કરશું વધારે વિસ્તૃત રૂપથી સાધનાજી મહારાજ એમ કહેવાય સ્વરૂપ આત્માનો સ્વરૂપ છે સ્વભાવ છે એ એમ કહેવાય હા હા આત્મા એટલે આ જે ભાવો છે ઔપશમિક ક્ષાયિક ક્ષાયક્ષમિક ત્રણેય ભાવો અને ચોથો છે ઔદયિક ભાવ આ ચારેય ભાવો આત્મા વગર બીજી જગ્યા નથી પછી જીવત્વ પણ પારિણામિક માંથી જીવત્વ ભાવ જે છે એ પણ ફક્ત જીવમાં જ હોય છે અજીવમાં નથી ઠીક સ્વતત્વ એટલે આત્માના જ ભાવ છે આત્માનું જ લક્ષણ છે એમ ઠીક હવે ત્રીજો પ્રશ્ન ઔપશમિક ક્ષાયિક ક્ષાયક્ષમિક ભાવો મેં સમ્યક્ત્વ ઔર ચારિત્ર હૈ અને એટલે ઔપશમિક ભાવના ભેદ કીધા ક્ષાયિક ભાવના જે ભેદ કીધા ક્ષાયક્ષમિક ભાવના જે ભેદ કીધા તો એમાં સમ્યક્ત્વ અને ચારિત્ર છે પછી ઔદયિકમાં સમ્યક્ત્વ અને ચારિત્ર કેમ નથી જ્યોત્સના બેન મને ખબર હતી તમે મને પૂછવાના છો
સરનાથજી મહારાજ મતેણ વંદામી. તમે તો માસ્ટર છો. ના ભાઈ મને નથી, એટલે જ કહું છું, આવો વિચાર કરું છું. મને લાગે છે અભિના બેને પ્રશ્ન આપવાની જરૂર હતી. ઔપશમિક શાયિક અને મિસ્ટ્રસ છે બરાબર, ઔપશમિક ઔપશમિક ભાવમાં સમ્યક્ત્વ ચારિત્ર છે, એટલે સમ્યક્ત્વ અને ચારિત્ર, સમ્યક્ત્વ અને ચારિત્ર તો એ બંને આપણે મોહનીયના છે, અને ઔદયિક એવમ પારિણામિક ભાવો કયો નહીં હે, એટલે કેમ નથી? કેમ કે પારિણામિક ભાવ તો એને કર્મનું કઈ શું કહેવાય, એને એફેક્ટ નથી થતું. કેમ કે પારિણામિક ભાવ તો આત્મામાં આત્માનો પોતાનો સ્વભાવ છે, એટલે એને એ કર્મથી નથી એ આવતું એમ. અને જે ઔદયિક છે એ તો જે કર્મ ઉદયમાં આવે છે ત્યારે એનું એનું ફળ આપે છે. તો આ ત્રણમાં આપણે જોઈએ તો મોહનીય કર્મનો ઉપશમ પણ થઈ શકે, એનું જ શું કહેવાય, અને એટલે દર્શનને સમ્યક્ત્વમાં આવે તો દર્શન મોહનીય અને ચારિત્ર મોહનીયનો ઉપશમ થાય, ક્ષય થાય અને ક્ષયોપશમ પણ થઈ શકે. બરોબર, ખૂબ ખૂબ, એટલે 50% તમે કહી દીધું છે. એમ છે, અને એ વાત એ હે કે કર્મ કે ઉદય સે સમ્યક્ત્વ નહીં મિલતા, કર્મ કે ઉદય સે ચારિત્ર નહીં હતા. બરાબર, પારિણામિક ભાવ કી બાત તો છોડ દો, પારિણામિક ભાવ કે અંદર મેં તો કર્મ કા કોઈ સંબંધ નહીં હૈ. પારિણામિક ભાવ પારિણામિક ભાવ હૈ, ઉસમેં જીવત્વ હૈ और भव्यत्व अभव्यत्व है. लेकिन जो औदयिक भाव है उसका अर्थ ये है कि कर्म का आवरण, कर्म ने आत्मा को ढका हुआ है. ये जो चार घाती कर्म है, ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मोहनीय और अंतराय, ये चार घाती कर्म है. इनके द्वारा आत्मा के ऊपर जो गाढ़ आवरण हुआ है उसके कारण से સમ્યક્ત્વ નહીં હોતા ઓર ચારિત્ર ભી નહીં હોતા. યાને ઔદયિક ભાવ કા અર્થ હૈ કર્મ કા આવરણ. બરાબર, આવરણ જૈસે જૈસે હટતા હૈ, ઔપશમિક ભાવ મે ક્યા હો જાતા હૈ કે વો થોડા પતલા હો જાતા હૈ વો આવરણ. ઇસલિયે સમ્યક્ત્વ ઓર ચારિત્ર હૈ. ક્ષયોપશમિક ભાવ મે ભી પતલા હોતા હૈ, ઔપચારિક ભાવ મે તો વો नष्ट ही हो जाता है. इसलिए सम्यक्त्व और चारित्र, यानी जो आत्मा का सम्यक्त्व है, चारित्र है, वो ऊपर में आ जाता है. और एक भाव में क्या है कि वो ढक जाता है, सम्यक्त्व भी ढक जाता है. सम्यक्त्व का अर्थ है श्रद्धान. बराबर, यानी आत्मा का जो सम्यक दृष्टि जो है आत्मा की, वो ढक जाती है. और चारित्र जो है आत्मा का, चारित्र भी स्वभाव है आत्मा का, वो भी क्या हो जाता है, आवरण के कारण ढक जाता है. इसलिए औदयिक भाव में सम्यक्त्व और चारित्र दिखाई नहीं देता है. क्षयोपशमिक में, औपशमिक में और क्षायिक में सम्यक्त्व चारित्र दिखाई देता है. ठीक बात है, बराबर छे. थैंक यू साधना जी महाराज, बराबर एक्सप्लेन के. अब चौथा प्रश्न, जीव के दो भेद बताने वाला सूत्र कौन सा? इन हूँ आपको जवाब कोशिश करूँ. जरूर जरूर जरूर, बहुत सहज. हाँ. संसारिणो मुक्ताश्च, संसारी जीव अने मुक्ति जीव, मुक्त जीव. बहुत सुंदर. अने संसारी जीव ना पाछा बे भेद छे, मन सहित और मन रहित. हाँ. बराबर, एकदम एकदम एकदम. आपना आशीर्वाद. अब जन्म कितने प्रकार का है? जन्म कितने प्रकार का है? जन्म womb थी, egg थी, अने spontaneous. ત્રણ પ્રકાર કા? બોલો, સૂત્ર બોલો.
સૂત્ર જ સર્વસમૂર્ષણ ઉપાત્ર જન્મ હું કહું છું પેલું સમૂર્ચિમ વાળું છે 34 થી ચાલુ થશે કે નહીં નંબર 32 ગર્ભ સમૂર્ચણ ઉપપાત જન્મ બરાબર બિલકુલ બિલકુલ સહી સમૂર્ચણ ગર્ભ ઉપપાત જન્મ એને જીવ કા જો જન્મ હોતા હૈ વો કેસે હોતા હૈ એક તો સમૂર્ચણ જન્મ હોતા હૈ એક ગર્ભ સે જન્મ હોતા है और एक उपपात से जन्म होता है देव और नारकियों का उपपात से जन्म होता है मनुष्य और तिर्यंच का गर्भ से जन्म होता है और कुछ ऐसे जीव है तिर्यंच में और समूर्च मनुष्य भी होते हैं उनका गर्भ से नहीं होता है वो अंडज नहीं पोतज नहीं किसी भी प्रकार का वो गर्भ से नहीं लेकिन समूर्च ऐसे ही हो जाते हैं तो इस तरह से तीन प्रकार के जन्म होते हैं समूर्चन जन्म होता है गर्भ से जन्म होता है और उपपात से जन्म होता है तीन प्रकार के जन्म है ठीक अब छठा प्रश्न है जैसे इंद्रियों के शब्दादि विषय है वैसे मन का क्या विषय है कमल जी कमल बेन श्रुतेन्द्रिय मनिन्द्रियस्य श्रुत मन का विषय है बिल्कुल ठीक श्रुतम श्रुतम अनिन्द्रियस्य अनिन्द्रियस्य बिल्कुल सही है 100% सही है आपका जवाब कि मन का विषय श्रुत है श्रुत का अर्थ क्या है विचार चिंतन शब्दात्मक जो ज्ञान होता है वो इंद्रिय का अनिंद्रिय का विषय है अर्थात मन का विषय है ठीक है अब सातवां प्रश्न है विग्रह गति किसे कहते हैं इनो जवाब हूं आपको साधना जी महाराज साहब कोशिश करो ना अरिता बेन आपसे अच्छा विग्रह गतो कर्म योग अर्थ बताओ એમનો અર્થ કે વિગ્રહ ગતિ કર્મ કર્મ વર્ગ નાનો હોય અચ્છા કુંકુમબેન હવે તમે બતાવો આપે જે કહ્યું હતું ને કે વિગ્રહ ગતિમાં જે આપણે વળાંક લેવું પડે અને કેવળ એક સમય માટે જ હોય છે સંસારી અવસ્થામાં હોય છે અને એક થી ચાર આહાર શરીર હોય ત્યારે જ થાય છે વિગ્રહ ગતિ શરીરમાં કર્મણ શક્તિનો યોગ છે વળાંક લેવા માટે કર્મણ શક્તિનો જોઈએ છે આપે છે એની શક્તિ આપણને કર્મણ શક્તિ આપે છે વળાંક માટે ગતિ એક વખત વળાંક લઈને જાય અને એક વાર સીધી જાય एक गति जो होती है वो सीधी होती है समय हाँ। की होती है जैसे कि अगर मुक्त हो गया है यानी संसार से जिस समय में चारों घाती कर्म और अघाती कर्म भी नष्ट हो गए हो आत्मा सीधा मोक्ष में जाता है उसकी गति होती है मोक्ष की तरफ सिद्ध शिला की तरफ वो एक समय में वो सिद्ध शिला में पहुंच जाता है लेकिन ये जो संसारी जीव है उसकी जो गति है वो सीधी गति है और विग्रह गति भी होती है एक समय में भी वो अगले शरीर में पहुंच जाता है और कभी कभी एक मोड़ लेकर के या दो मोड़ लेकर के वो दूसरे शरीर में पहुंचता है में पहुंचता है तो सीधी गति से सरल गति से और उस समय में पहुंचता है तब उसको विग्रह गति कहते हैं यानी मोड़ लेकर के अगर जीव जाता है दूसरे अगले शरीर में करता है तब वो विग्रह गति और विग्रह गति का अर्थ है कि
जब पहला शरीर छोड़ करके दूसरे शरीर में जब आत्मा कार्मण शरीर के साथ जाता है, क्योंकि कार्मण शरीर हमेशा हमेशा संसारी जीवों के साथ रहता है, जब तक वो सिद्ध नहीं होता तब तक कार्मण शरीर और तेजस शरीर आत्मा को छोड़ता नहीं है, हमेशा साथ रहता है, और कार्मण शरीर के कारण से ही उसमें गति होती, कर्म का योग यानी कार्मण योग के कारण से, कार्मण योग से निमित्त बनता है मोड़ को, एक मोड़ से दूसरे मोड़ तक पहुंचने के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न पूछूं, आठवां प्रश्न है, अहारक शरीर का स्वामी कौन होता है? कीर्ति तो हाँ बोलो, कौन बोल रहा है? कीर्ति बोले छे। हाँ बोलो। એમાં બહુ શ્યોર નથી એના સ્વામી, સ્વામી નો અર્થ એટલે કોણ કોણ કોને કોને આહારક શરીર પ્રાપ્ત થાય, કોણ આહારક શરીર બનાવી શકે, આહારક શરીર કોણ બનાવી શકે? ચૌદ પૂર્વધર મુનિ આહારક શરીર તો હા ઈ ચૌદ પૂર્વધર ને પેલા ઔદારિક બધાય ને હોય, પછી વૈક્રિય લબ્ધિ પ્રાપ્તિ થયેલા ને પછી આહારક, હા ચૌદ પૂર્વધર બરોબર છે, એને આહારક શરીર કા જો સ્વામી હે વો ચૌદહ પૂર્વધર મુનિ જો હોતે હે वे ही आहारक शरीर को बना सकते हैं, यानी उनके मन में जब प्रश्न होता है और उस प्रश्न का जवाब लेना हो और महाविद्यालय क्षेत्र में जाना हो, अगर यहाँ कोई तीर्थंकर उपस्थित नहीं है इस क्षेत्र में भी अगर उसको प्रश्न का उत्तर लेना है और आसपास में कहीं वो पहुंच नहीं सकता है, इतनी दूरी पर बहुत दूर पर अगर तीर्थंकर विराज रहे हैं तो वो चौदह पूर्वधारी मुनिराज आहारक शरीर बना करके और तीर्थंकर के पास भेजते हैं और अपनी शंका का समाधान करते हैं, वो आहारक शरीर के स्वामी कौन होते हैं? चौदह पूर्वधर। ठीक ठीक है कीर्तिबेन, अच्छा जवाब दिया। अब नौवा प्रश्न है, परम परम सूक्ष्मम से आप क्या समझते हैं, क्या जानते हैं? रीटा बेन कोने पूछो, रश्मि बीना बेन। हाँ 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 मध्यमी साध्वी जी महाराज जी। हाँ परम परम सूक्ष्मम एम कहे छे के जे शरीर पची पची ना छे, लाइक औदारिक टू वैक्रिय टू अहरक टू तेजस टू कर्मण, ઈ સટલ સટલ થતા જાય છે, એટલે એના જે પરમાણુ છે વધતા જાય છે, પણ એનું બોડી એનું વોલ્યુમ જેટલું છે એટલું છે જ, એટલે ડેન્સિટી વધતી જાય છે, એટલે એની ઘનતા જે હોય ને એ વધતી જાય છે, પણ તો બી સૂક્ષ્મ છે, તો બી સટલ છે, એમ કહે છે। બરોબર, એકદમ બરોબર છે, પરફેક્ટ છે, કે એને ઔદારિક શરીર યદ્યપિ બડા હે दिखाई देता है, स्थूल है, लेकिन बिना बेन एना परमाणु न केवाय प्रदेश केवाय प्रदेश सॉरी प्रदेश यानी वो जो वैक्रिय शरीर है औदारिक शरीर के बाद का दूसरा शरीर, उस दूसरे शरीर में औदारिक शरीर से भी ज्यादा प्रदेश होते हैं, फिर भी वो सूक्ष्म होता है, यानी औदारिक शरीर से छोटा ही कहलाता है, और वैक्रिय शरीर से भी आहारक शरीर और सूक्ष्म है, और आहारक शरीर से भी तेजस शरीर और अधिक सूक्ष्म है, और तेजस शरीर से भी कार्मण शरीर और अधिक सूक्ष्म है,
तो इस तरह से परम परम सूक्ष्मम का अर्थ है कि एक शरीर के बाद जो क्रम से जितने भी शरीर है वो क्रम से सूक्ष्म सूक्ष्मतर होते जाते हैं। ठीक, अब दसवां प्रश्न है अनादि संबंधे च, इसका क्या अर्थ है, किसका अनादि संबंध बताया है? तेजस कर्म आयुष्य अनवर्धन वाले होते हैं उनको देव और नरक के वाले होते हैं, उनको बहुत लंबी आयुष होती है और उनकी आयुष असंख्य वर्ष तक की उनकी आयुष होती है, अनपरिवर्तनीय होती है उनकी आयुष देवता और नारकी की। नहीं, इसका सब इसका अर्थ और का? हाँ, कौन बोले जे? रंजन जो मध्य में वंदा में मास पहली बार क्लास अटेंड करूँ छू, ट्राई करूँ छू। आत्मा के साथ अनादि संबंध वाला तेजस और कार्मण शरीर होता है। शाबाश, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। यानी अनादि संबंधे जो ये सूत्र है और इस सूत्र का अर्थ ये है कि पांच शरीर में से औदारिक शरीर, वैक्रिय शरीर, आहारक शरीर, ये तीनों जो शरीर है ये तो छूट जाते हैं। आहारक शरीर तो मतलब वो तो ही होता है, लेकिन वैक्रिय शरीर जब छूट जाता है, औदारिक शरीर जब छूट जाता है और जीव जब एक शरीर को छोड़ करके दूसरे शरीर में जाने के लिए निकलता है, मतलब एक शरीर को उसने त्याग दिया है और आगे की आयु जहां भी बंधी है उसकी वहां तक उसको पहुंचना है, तो उस समय में कौन से शरीर होते हैं? तो कहा कि तेजस और कार्मण शरीर होते हैं। तो ये तेजस और कार्मण शरीर अचानक नहीं आते हैं, ये इनका संबंध लगातार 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 अनादिकाल से, जब से ये आत्मा है तब से हमारे साथ जो तेजस और कार्मण शरीर है वो कब से है? तो जब से यह आत्मा है, अनादि अनादि काल से जब से ये आत्मा है तब से ये हमारे साथ तेजस और कार्मण है। यद्यपि ये जैसे कि दिए की बाती होती है, दिया जलता है तो आपने ख्याल किया होगा, अगर आपने मोमबत्ती जलाई है तो मोमबत्ती जब जलती है तो आप अगर उसको ध्यान से देखेंगे तो एक उसकी ज्योति जो है वो लगातार उसी तरह से नहीं रहती है, वो ज्योति खत्म होती है और उसके स्थान पर दूसरी ज्योति प्रकट होती है, दूसरी ज्योति खत्म होती है तीसरी प्रकट होती है। अगर ये समझ में ना आया हो तो आप एक नदी का उदाहरण देख सकते हैं कि नदी का जो प्रवाह है चलता चला जा रहा है, नदी को हम कहते हैं कि यही नदी है, जैसे गंगा के पास आप गए, किसी भी नदी के पास आप गए और उस नदी के पास आप जब पहुंचे और उसके बाद एक घंटे के बाद या दस मिनट के बाद कोई दूसरा व्यक्ति आया तो आप ये कहेंगे कि भाई देखो इस गंगा में मैंने नहाया, तो जिस गंगा में आपने नहाया उसी गंगा में वो नहीं नहा सकता है, वो क्या हो गया, प्रवाह आगे निकल गया है, प्रवाह पानी का प्रवाह पीछे से आ रहा है और आगे निकल रहा है। उसी तरह से ये हमारे तेजस और कार्मण शरीर जो है ये उस दीपक की तरह, उस गंगा के प्रवाह की तरह से क्या होता जाता है, वो शक्ति जो प्रकट हुई अभी हमारे अंदर में तेजस शरीर ने हमको हमारे जो आहार का डिस्ट्रीब्यूशन किया, अलग अलग शक्ति को, अलग अलग इंद्रिय को शक्ति दी, उसके बाद वो तेजस शरीर क्या करता है, दूसरा उसके स्थान पर आ जाता है, वो खत्म हो गए, उसकी पर्याय खत्म हो गई, दूसरी पर्याय उसकी जगह आई, फिर तीसरी आती है, फिर चौथी आती है। इसी तरह से कर्म जो हमारे हमने बांधे हैं
लगातार जिस तरह से हम कर्म बांधते जाते हैं उसी तरह से कर्म क्या होते जाते हैं, बिखरते भी जाते हैं। वो हमको सातावेदनीय हमें है, अभी हमारे सिर में दर्द नहीं है, कान में दर्द नहीं है, पेट में दर्द नहीं है, कहीं दर्द नहीं है। तो अभी जो सातावेदनीय का उदय हम हमारे शरीर में है, हम भोग रहे हैं और भोग करके क्या हो रहे हैं, वे परमाणु, वे कार्बन वर्गना के परमाणु बिखर रहे हैं, मतलब वो निर्जरित हो रहे हैं, झड़ रहे हैं, जा रहे हैं, और दूसरे हम बांध रहे हैं, बांधते जाते हैं और छूटते जाते हैं। इसी तरह से तेजस शरीर और कार्बन शरीर ये लगातार एक ही शरीर नहीं है, लेकिन उसकी शक्ति के रूप में वो बदलता जाता है। लेकिन फिर भी ये तेजस और कार्बन शरीर क्या है, परंपरा दृष्टि से लगातार अनादिकाल से हमारे साथ रहता है। कब तक रहेगा ये तेजस और कार्बन शरीर? जब तक हम मोक्ष नहीं चले जाएंगे। जिस दिन हम मुक्त हो जाएंगे उस दिन तेजस शरीर भी छूट जाएगा और कार्बन शरीर भी छूट जाएगा। इसलिए कहा अनादि संबंधे च, इसका संबंध अनादि है। अब किस किस की आयु अनपवर्त्य होती है? अनपवर्त्य का मतलब अपरिवर्तनीय। किस किस की आयु अनपवर्त्य होती है? रश्मि मथेन वंदामी साधना जी महाराज। એટલે આ લાંબી આયુ હોય એની વાત થાય છે? કોઈની ટૂંકી એટલે આયુ તો આયુ છે બાંધેલી, પણ એમાં પરિવર્તન થાય એટલે કે કેવી રીતે, કોઈનો એક્સિડેન્ટ થઈ જાય, કોઈનો અપઘાત થઈ જાય, કોઈ અપઘાત કરી લે, એવી રીતનો જે થાય છે, તો આ કોનો કોનો અપઘાત નથી થઈ શકતો? ઓલા મુનિજી હોય એનું, ચૌદ પૂર્વના, હું બોલું? હા બોલો, બોલું છું મથિન વંદામી સાતાજી મહારાજ, પહેલી વાર છું આ ક્લાસમાં. ઔપપાતિક, ચરમદેહી, ઉત્તમ પુરુષ અને અસંખ્ય વર્ષ આયુષ્ય વાળા એ ચાર પ્રકારના જીવોનું આયુષ્ય અનઅપવર્ત્ય, એટલે કે ન ઘટે તેવું હોય, અનઅપવર્ત્ય હોય અને એક અનઅપવર્ત્ય હોય, અપવર્ત્ય અને અનઅપવર્ત્ય. અપવર્ત્ય એને પરિવર્તન જેમાં થઈ શકે, અને અનઅપવર્ત્ય જેમાં પરિવર્તન ન થઈ શકે. વિનાબેન તમે એકદમ એક્ઝેક્ટ જવાબ આપ્યો છે, પણ હું એનું વિશ્લેષણ એવી રીતે મેં તાઈ મારા સાથે વાત કરી, કારણ કે ચંદ્રવદનભાઈનો પ્રશ્ન હતો કે એ બે પ્રશ્ન હતા, એક તો અસંખ્યાત વર્ષની આયુ થઈ શકતી નથી એવું. ચંદ્રવદનભાઈ ઠીક છે ને? ચંદ્રવદનભાઈ છે? સંધ્યાબેન, સંધ્યાબેન લેવા ગયા છે ચંદ્રવદનભાઈ ને. આવ્યા. હા, ચંદ્રવદનભાઈ નો પ્રશ્ન છે કે અસંખ્યાત વર્ષની આયુ હોતી નથી. પ્રશ્ન છે કે આયુ વચ્ચે તૂટતો નથી. તો તાઈ મહારાજ ના ચરણમાં મેં આ પ્રશ્ન તમારો રાખ્યો, અને તાઈ મહારાજે કીધું કે અસંખ્યાત વર્ષ એટલે ઉત્તરાધ્યાયન સૂત્રની અંદરમાં જે બતાવી છે, તો સાગરોપમની બતાવી છે, સાગરોપમની બતાવેલી છે, ઉત્કૃષ્ટ આયુ 33 સાગરોપમની બતાવેલી છે. હવે મહારાજ એમ કે છે કે સંખ્યાતના ઘણા બધા ભાગ છે, સંખ્યાત એટલે જેને આપણે ગણી શકીએ, તો એક પણ શું છે, સંખ્યાત છે, બે સંખ્યાત છે, સો સંખ્યાત છે, લાખ છે,
करोड़ पण संख्या छे, शंख पण संख्या छे, छे संख्या घना प्रकारना थई गया। एवी ज रीते असंख्यात ना पण घना प्रकार छे। कोई तमने पूछे कि तमारा माथाना वाळ केटला, तमे गणी शको? तमने एम पूछवामां आवे कि आकाशना तारा केटला, तमे गणी शको? तमने एम पूछवामां आवे कि समुद्रना तट उपर जे बालू छे एना कण केटला, तमे गणी शकशो? बोलो ना ना पन ना पन तो पन आपने एने उपमा आपीए छे, एने शु कही छे? उपमा आपीए छे। तो आ सागर उपम शु छे? ताई महाराज एम के छे के उपमा छे। एने संख्यात पछी असंख्यात जे छे, असंख्यात अने તનો જે અંતર છે એ આ છે, અસંખ્યાતને આપણે ઉપમા આપી શકીએ છીએ। ઘણા કેટલા તો હું ગણી નથી શકતી, પણ હું એમ કહું કે આકાશમાં જેટલા તારા છે એટલા હું ગણી નથી શકતી, હું એમ કહું કે સમુદ્રની જે બાલું છે એટલી। એક ને એક વૈજ્ઞાનિકને પૂછવામાં આવ્યું કે આટલું બધું આજ વિજ્ઞાન વધી ગયું છે, તમે લોકોએ આટલી બધી રિસર્ચ કરી છે, આટલી બધી ખોજો કરી છે, તો હવે કેટલી ખોજ કરવાની, હવે કેટલી બાકી છે? આટલી દુનિયા વિકસિત થઈ ગઈ છે તો હવે ખોજ કરવાનું કેટલું બાકી છે, ઇન્વેન્શન કેટલા બાકી? તો સમુદ્રના તટ ઉપર ફરતા હતા અને એને પ્રશ્ન પૂછવા વાળો હતો, એના સાથે જ હતો સમુદ્ર તટ ઉપર, તો એને સમુદ્ર તટ વાળું હાથમાં લીધી મુઠ્ઠીમાં અને કે જે જે રિસર્ચ કરી છે, જે વૈજ્ઞાનિકોએ ખોજ કરી છે એ આટલી, આ મુઠ્ઠી ભર વાળું જેટલી છે ને મુઠ્ઠીમાં જેટલી આવી, અને જે કરવાની બાકી છે એ એને બતાવ્યું કે આ સમુદ્ર તટ ઉપર જેટલી દેખાય છે એટલું હજી બાકી કરવાનું। તો તાઈ મહારાજ એમ કે છે કે અસંખ્યાતને આપણે ઉપમા આપી શકીએ છીએ, અનંતને નથી આપી શકતા। અસંખ્યાતને આપણે ગણી શકીએ છીએ, અસંખ્યાતને આપણે ગણી નથી શકતા, પણ ઉપમા આપી શકીએ છીએ અને અનંતને ઉપમા નથી આપી શકતા, એવી આ ત્રણની વ્યાખ્યા તાઈ મહારાજે કીધી। અને જે સાગરો પણ આયો કીધી છે એ અસંખ્યાત વર્ષન, કારણ કે જે હા અસંખ્યાત વર્ષની આયુ કોની, તો કે છે કે જે યુગલિક યોગોલિક જીવો હોય ને, પેલા બીજા ત્રીજા યોગોલિક જીવો, એ લોકોની અસંખ્યાત આયુ કહેવાય। ભલે એ સાગરોપમ છે, પણ સાગરોપમ એટલે ઉપમા આપેલી છે, ઉપમા આપેલી છે કે સાગરોપમ, તમે તમને ખબર છે ને પલ્યોપમ સાગરોપમ, પલ્યોપમ કેવા કેવું કે છે કે ચાર યોજનનો લાંબો પોતો ઊંડો આડો, એના આડો ખોદે અને પછી યુગલના વાળમાં ભરે અને પછી એક એક કરીને વાળ કાઢે, એને મને ખબર છે યોગોલિકના વાળ ઘનના ઘના પતલા હોય છે, તો એ યોગોલિકના વાળ એમાં ભરી દીધા હોય અને એના ઉપર સેના નીકળી જાય, ચતુરંગીની સેના નીકળી જાય ચક્રવર્તીની, અને એ ખાડો એકદમ ઠસ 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 ભરેલું હોય, અને પછી એક વર્ષ પછી એક વાળ કાઢે, પછી બીજા વર્ષમાં એક વાળ કાઢે, અને જયારે એ ખાડો પૂરો ખાલી થઈ જાય ને ત્યારે એ પલ્યોપમ। તો આવી જ રીતે સાગરોપમ, તો આ ઉપમા છે, ઉપમા છે, પણ અસંખ્યાત વર્ષ કહેવાય। એટલે શું કીધું છે આ અધ્યાયમાં, બીજા અધ્યાયમાં શું કહેવા માંગે છે આચાર્ય ઉમાસ્વાતી? ગીતાબેન
જીવ જીવ વિષય છે જીવ જીવ તત્વ નો વિષય છે બરાબર છે असंख्यात वर्ष भी हो सकता है ना तो क्योंकि देव और नार की है तो 33 सागरोपम की तो असंख्यात हो सकता वो भी औपपातिक जो देव होते हैं तो मतलब औपपातिक तो पहले देवलोक के भी औपपातिक हुए कमला जी हाँ जी हाँ देव और नारकी का औपपातिक है ना हाँ तो फिर सर्वार्थ सिद्ध भी तो औपपातिक ही होंगे तो वो असंख्यात वर्ष में भी आ सकते हैं ना हाँ जितने भी देव है सारे औपपातिक हाँ. हाँ. सारे यानी वो सर्वार्थ सिद्धि के भी होंगे तो भी हाँ. वहां गर्भ से थोड़ी ना जन्म ले रहे वही बोल रहे कि खाली ये युगली का ही नहीं गिने जाएंगे तो वो भी गिने जाएंगे ऐसा मुझे लगा इसलिए मैं पूछी बाबू जी हाँ असंख्यात वर्ष यानी मतलब सागरोपम की आयु को भी हमने असंख्यात वर्ष का ही कहा है तो असंख्यात वर्ष यानी उनका तो ले ही लिया औपपातिक में तो वो आ गए औपपातिक में आ गए लेकिन असंख्यात वर्ष का इसलिए लेना पड़ा कि ये तो मनुष्य है योगलिक हाँ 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 बराबर बराबर हाँ इसलिए असंख्यात वर्ष उनको अलग देना पड़ा हाँ, पल्लोपम में असंख्यात में आया इसलिए उन्होंने इसमें ले लिया होगा ऐसा भी हो सकता अब इसको विस्तार से बोलो कि दूसरे अध्याय में क्या क्या विषय है यानी जीव तो है ही ये संक्षेप में हो गया अब जीव के विषय में क्या क्या बताया मैं बोलूं भाभी बोलो इसमें जीव के भाव बताए जीव के जन्म बताए विग्रह गति वाते बहता जीव कैसा जाता है वो बताया फिर जन्म बताए फिर योनियां बताई फिर इंद्रिय बताए शरीर बताए और शरीर लेके एंड किया उन्होंने कि फिर जन्म आरक शरीर और इनका लेके एंड किया उन्होंने शरीर से एंड किया उन्होंने जन्म आयुष्य बधु दिखा आयुष्य हाँ, जीव से संबंधित यानी जीव के भाव बताए फिर जीव का लक्षण बताया भाव जो है ये उपलक्षण हुए पांच भाव जो है उपलक्षण हाँ जीवत्व को छोड़ करके ये पांच भावों में जो यानी ऐसा जरूरी नहीं है कि क्षायिक भाव वाले में औपशमिक भाव भी होंगे है ना क्षणिक भाव भी होंगे औदयिक भाव भी होंगे ऐसा नहीं है क्षायिक भाव का मतलब क्या हुआ कि कर्म नष्ट हो गए है ना तो औपशमिक भाव वाले में क्षायक्षमिक होंगे या क्षायक्षमिक में क्षायिक होंगे या औदयिक भाव वाले में ये तीनों होंगे ऐसा नहीं है यानी ये सारे के सारे भाव सभी जीवों में होते हैं ऐसा नहीं है औदयिक भाव तो विस्तार है सब में होंगे पारिणामिक भाव सब में होंगे लेकिन किसी में औपशमिक है किसी में क्षायक्षमिक है किसी में क्षायिक है ना तो ये उपलक्षण हुए ये क्या हुए उपलक्षण जैसे मैंने उदाहरण दिया था अग्नि का एक तो लक्षण है कि वो जलाती है उष्ण है प्रकाश देती है और दूसरा लक्षण उसका क्या है धुआं देती है अगर कहीं पर भी आपने धुआं देखा हम लोग विहार करते थे और जंगल में से अगर गांव की तरफ में जाना है शाम का समय है तो जहां धुआं दिखाई देता हो तो हमको
पता था कि हाँ यहाँ गांव है, दूर से चार पांच, यानी आज के जमाने की बात नहीं है, ये 50-60 वर्ष पहले की बात है कि जंगल में से हम चलते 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 जा रहे हैं तो जहाँ धुआं दिखाई दिया तो इसका मतलब क्या हुआ कि वहाँ चूल्हा जल रहा है और वहाँ बस्ती है। तो धुआं का मतलब क्या हुआ, जहाँ अग्नि है वहाँ धुआं है, जहाँ जहाँ धुआं वहाँ वहाँ अग्नि, ठीक बात है। तो अग्नि, ये धुआं क्या हुआ, उपलक्षण हुआ, यानी आपके गैस में अग्नि है लेकिन वो धुआं नहीं है, है ना। लेकिन धुआं जहां होगा वहां अग्नि जरूर होगी, ठीक बात है, समझ में आ रही ना बात। ठीक है, हाँ समझ में। हाँ तो ये उपलक्षण हुआ और लक्षण क्या हुआ, उपयोगो लक्षणम, उपयोग जहां आत्मा है, चाहे वो मोक्ष में है, चाहे वो निगोद में है, चाहे तिर्यंच में है, चाहे मनुष्य में है, चाहे देव में है, चाहे नारकी में है, उपयोगो लक्षणम। औदयिक भाव होगा तब भी उपयोगो लक्षणम, औपशमिक भाव होगा तब भी उपयोगो लक्षणम, क्षायोक्षमिक क्षायिक जो भी भाव होंगे तब भी उसके साथ उपयोगो लक्षणम, यानी ज्ञान तो हमेशा उसके साथ है ही। तो ये लक्षण हुआ, उपयोग आत्मा का लक्षण हुआ। हाँ ठीक बात है, तो ये लक्षण बताए जीव के। उसके बाद जीव के लिए साधारण व्यक्ति को पहचानना हो तो कैसे पहचानेगा, कि जिसको इंद्रिया है, जो दिखाई देती है इंद्रिया, हाथ है, पैर है, ये कर्मेंद्रिया भी है, इंद्रिया भी है, तो इंद्रिया बताई, फिर इंद्रियों का विषय बताया, इंद्रियों के विषय बताए, और उसके बाद क्या बताया, शरीर जब भावे इंद्रियन, उपयोगेंद्रिय बताई, फिर भावेंद्रिय मन का विषय बताया, इंद्रियों का विषय बताने के बाद मन का विषय बताया, और फिर इंद्रियों के भेद किए, द्रवेंद्रिय और भावेंद्रिय, फिर द्रवेंद्रिय क्या है वो बताई, भावेंद्रिय क्या है वो बताई, और उसके बाद फिर एक जीव एक शरीर को छोड़ करके दूसरे शरीर में जब जाता है तो कितना, एक महीना लगता है कि एक बरस लगता है, कि वो आत्मा लटकती रहती है, घूमती रहती है, भटकती रहती है और फिर जन्म लेती है, ऐसा है क्या, कैसे है। तो कहा कि नहीं, पहले आयुष्य में, पहला जो आयुष्य है, जिस शरीर को उसने छोड़ा है, उस शरीर में वो जब उस शरीर को छोड़ता है उसके पहले वो जरूर अगले शरीर का आयु बांध लेता है, यानी अगला आयुष्य, यानी अगले स्टेशन का जहां उसको जाना है वहां का उसने रिजर्वेशन कर लिया है, तभी वो इस स्थान को छोड़ता है। जब तक रिजर्वेशन नहीं होता है तब तक वो इस शरीर को नहीं छोड़ता है। इसलिए कहा कि तीसरा, इस जो वर्तमान आयुष्य है उसके तीसरे भाग में, तीसरे हिस्से में, तीसरा हिस्सा कब होगा हमको पता नहीं है, लेकिन तीसरे हिस्से में, और अगर तीसरे हिस्से में नहीं तो उसके भी ऑप्शन बताए हुए हैं कि 9वां हिस्सा है, 12वां हिस्सा है, और अंत में अंतर मुहूर्त, यानी इस शरीर को छोड़ने के अंतर मुहूर्त पहले वो अगले शरीर का रिजर्वेशन कर लेता है, तब वो इस शरीर को छोड़ता है, ये निश्चित बात है। इसीलिए भाई महाराज वो जो तीसरा हिस्सा, बस मत कर दे, कोई पूछना चाहता है ना, आलो म्यूट कर रहा मैं, यश जी बात करना चाहिए। तो साधना जी महाराज, आपने केवी रीते शु डिटरमिन करे के आयुष्य कर्म क्यारे बंधाशे, ये शास्त्रकारों ने बताया है कि हमारा आयुष्य जो है, वर्तमान जो आयुष्य है, उस वर्तमान आयुष्य के अगर हम तीन हिस्से करते हैं
तो दो हिस्से तो ऐसे ही चले जाते हैं और तीसरा जो हिस्सा है उस तीसरे हिस्से में आयु का बंध होता है। और तीसरे ही तीसरा हिस्सा भी कौन सा पॉइंट, तो कहते हैं वर्ष, फिर वर्ष का फिर तीस, यानी जिस वर्ष में होगा तो उस वर्ष का भी तीसरा हिस्सा, उस तीसरे हिस्से में भी अगर कोई महीना आ गया तो उस महीने के भी तीन भाग करो, फिर उस महीने के तीन भाग करने के बाद फिर वो सप्ताह, सप्ताह के तीन भाग करो, फिर वो घंटे के तीन भाग करो, और इस तरह से तीन भाग करते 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 फिर उस तीसरे भाग में आयुष्य का बंध होता है। इसीलिए हमारे शास्त्रकारों ने दो दिन के बाद तीसरे दिन को हम, क्योंकि मालूम नहीं है कि कितनी आयु है, किसी को मालूम नहीं है, तो तीसरा भाग कौन सा है ये मालूम नहीं है, इसलिए हमने क्या किया, पांच तिथि का अनुमान कर लिया कि दो दिन छोड़ दिया और तीसरे दिन हम कम कषायों में रहे, कम पाप करें, हम ज्यादा से ज्यादा धर्म की ओर, आत्मा की ओर ध्यान दे, ये इस तरह से करने। और ताई महाराज ने उसका ये अर्थ किया कि दो दिन काम करो और तीसरा दिन अपने लिए आराम का रखो, यानी दो दिन सबके लिए और एक दिन अपने लिए, ऐसा ताई महाराज उसका अर्थ करते हैं। तो कहने का मतलब कि हम तीसरे दिन, इसलिए जैसे पांच तिथि है ना, एकम को छोड़ दिया, प्रतिपदा को छोड़ दिया, एकम को छोड़ दिया और दूज, फिर तीज को छोड़ दिया और चौथ को छोड़ दिया पंचमी, फिर छठ को छोड़ दिया, सप्तमी को छोड़ दिया अष्टमी, फिर नौमी को छोड़ दिया, दसवीं को छोड़ दिया ग्यारस, और ग्यारस के बाद बारस को छोड़ दिया, तेरस को छोड़ दिया चौदस। तो इस तरह से हम पक्षी को मान लेते हैं, कोई पक्षी को मानता है, लेकिन बात यह है कि पांच तिथि, तो ये पांच तिथि इसीलिए है दो दिन छोड़ करके तीसरे दिन, दो दिन छोड़ करके तीसरे दिन, ये अनुमान से हमने कर लिया है कि कदाचित क्योंकि हमको तीसरा मालूम नहीं है हिस्सा, इसलिए हम कम से कम तीसरे दिन हम अपने लिए निकाले, आत्मा के लिए निकाले, हम कम क्रोध करें, कम अभिमान करें, कम माया करें, कम लोभ करें, कम छल कपट करें, और कम से कम हम पापों को करें, और ज्यादा से ज्यादा हम धर्ममय जीवन बिताए। ये तीसरे भाग को अनुमानित करके हमने ये व्यवस्था, धर्म ने ये व्यवस्था की है। और ताई महाराज ये आधुनिक दुनिया के लिए ये कह रही है कि दो दिन सबके लिए और एक दिन अपने लिए, ठीक बात है। तो इस तरह से इस दूसरे अध्याय को हम ये कह सकते हैं कि जीव के विषय में सारी बातें बताई है, फिर शरीर बताया है, शरीर कितने प्रकार का होता है, और शरीर के फिर व्याख्याएं बताई है, औदारिक शरीर क्या है, उसका जन्म कैसे होता है, और कितने प्रकार के जन्म होते हैं, कितने प्रकार की योनियां होती है, ये सारा बताया है। और फिर इस शरीर को कभी कभी हमारे मन में प्रश्न आता है कि जैसे कि कोई फांसी ले लेता है, जैसे चंद्रवदन भाई का ने कहा कि कोई फांसी ले लेता है, तो क्या फांसी लेना ये आयुष्य का टूट जाना है क्या? तो ताई महाराज जी ऐसा कहते हैं कि अनपवर्त्य और अपवर्त्य ये जो शब्द है ये परिवर्तन शब्द है, टूटना शब्द नहीं है, आयुष्य की डोरी को टूटना नहीं कहा, लेकिन परिवर्तन कहा। परिवर्तन इसलिए कहा कि जो आयु है, जो लेंथ है आयु की, तो वो बहुत ज्यादा कम नहीं होती है, थोड़ी सी कम होती है, जैसे कि रस्सी है बड़ी लंबी, तो उसको हम इकट्ठी कर लेते हैं, तो इकट्ठी करने से सारी जो रस्सी है वो इकट्ठी करके जल्दी से जल जाती है, जैसे कपड़ा है लंबा तो उसको हम इकट्ठा करते हैं तो जल्दी से वो जल जाता है, उसी तरह से हमारी आयु की जो लेंथ है
उसको वो क्या कर देते हैं, जल्दी जल्दी उसको भोग लेते हैं, जल्दी जल्दी भोग लेते हैं, और वो भोग करके वो उसकी जो आयु भोगने के जो आयु कर्म के प्रदेश है वो जल्दी जल्दी भोग लिए जाते हैं और वो खत्म हो जाते हैं। और इस तरह से खत्म हो सकते हैं, तो किसके किसके हो सकते हैं और किसके किसके नहीं हो सकते हैं। तो कहा कि कोई, कभी आपने सुना होगा हमारे ज्ञाता धर्म कथा सूत्र में भी ऐसी कथाएं हैं कि वो आत्महत्या करने के लिए जल में कूद जाता है फिर भी बच जाता है, अग्नि में कूद जाता है फिर भी बच जाता है, फांसी लेता है तो रस्सी टूट जाती है, और कुल्हाड़ी से वो अपने को मारना चाहता है तो वो कुल्हाड़ी टूट जाती है, या कोई आकर के उस कुल्हाड़ी को उसके हाथ में से ले लेता है, कोई जैसे पहाड़ पर जाता है और पहाड़ से वो छलांग ले करके मरना चाहता है तो उसी बीच में जैसे ही वो छलांग लगाने के लिए तैयार होता है उसी समय पीछे से कोई आकर के उसको पकड़ लेता है, कहता है बेटा मत मरो, ये आयु तुम्हारी जो है ये बहुत ही कीमती आयु है, ऐसा समझा करके उसको आत्महत्या से रोक लेता है। तो इस तरह से जिसका मतलब पक्का आयु है, पक्का है कि वो मतलब बीच में परिवर्तन नहीं हो सकता है, तो वो किसका किसका होता है, तो ये बताए कि इनके तो नहीं ही होते हैं, ये जो चार प्रकार बताए हैं इनके तो नहीं ही होते हैं। लेकिन हमारे जैसे हम कहते हैं कि जैनों में आत्महत्या कम होती है, होती है नहीं होती ऐसी बात नहीं है, लेकिन जैनों में आत्महत्या कम होती है। क्यों क्यों कम होती है, क्योंकि उनकी समझ है कि हत्या तो पाप है ही लेकिन आत्महत्या क्या है, महापाप है। इसलिए जिनको जिनको जिनकी तक ये समझ पहुंची है वो आत्महत्या करने की कोशिश नहीं करते हैं। लेकिन ये कहा जाता है कि आत्महत्या भी यानी हम जो पांच समवाय मानते हैं, एक तो क्या होता है पांच समवाय कौन कौन से होते हैं, जैसे बीज बोया धरती में बीज बोया, तो बीज बोने के बाद तुरंत वृक्ष नहीं पैदा होता है, तुरंत वृक्ष पैदा नहीं होता है, जब उसको खाद डाला जाएगा पानी डाला जाएगा और सूर्य की रोशनी मिलेगी हवाएं मिलेगी और उसका समय होगा, तो समय के ऊपर यानी कल आपने बीज बोया और आप आज चाहे कि आम के फल मिल जाए, आपका बीज बोया और आप चाहे कि आज हमको आम मिल जाए तो नहीं मिलेगा, या आप ये करें कि भाई बीज बोया और 100 घड़ा पानी उसमें डाल दिया कि जल्दी जल्दी बहुत सारा पानी डाल देंगे बहुत सारी मिट्टी डाल देंगे तो क्या होगा, वो बीज नहीं उगेगा। यानी बीज का स्वभाव भी चाहिए, बीज के लिए समय भी चाहिए, बीज के लिए यानी बहुत सारी बातें हैं, माली भी चाहिए, यानी क्या क्या होता है पांच समवाय में, किसको किसको मालूम है बताओ, पुरुषार्थ है, नियति है, स्वभाव है, काल है, और क्या है, कर्म है, निमित्त, पुरुषार्थ भी है ना। तो ये पांचों समवाय कहते हैं इनको, पांचों समवाय जब मिलते हैं तब क्या होता है, तब वो फलित होता है, तब वो बीज फल देता है, तब यानी इसी तरह से हमारा जो आयु है नियति से बद्ध है। हम अपने जैन परिभाषा में क्या कहते हैं कि ज्ञानी ने जो देखा है वही होता है, ज्ञानी ने जो देखा है वही होता है, यानी नियति में देख लिया है, जो ज्ञानी है सर्वज्ञ है उन्होंने, क्योंकि वो जो सर्वज्ञ है हमारी परिभाषा में केवल ज्ञानी क्या करते हैं, वर्तमान की पर्याय को भी जानते हैं, भूत की पर्याय को भी जानते हैं और भविष्य की पर्याय को भी जानते हैं, तो उन्होंने अपने भाव में जो देखा है वही होगा। तो अगर किसी को मरना है
एक्सीडेंट में, तो वो नियति है उसकी, नियति है, ये तो मानना ही पड़ेगा। लेकिन फिर भी उस नियति को मानते हुए भी हम आयुष्य को खंडित नहीं मानते हैं। आयुष्य का परिवर्तन होता है। परिवर्तन क्या होता है कि लंबी रस्सी टूटी यानी छोटी हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है, तो इकट्ठी होकर के वो सारी की सारी जल जाती है एक साथ। यानी ऐसा नहीं है कि बीच में खंडित होती कि इतनी जल गई और इतनी रह गई, ऐसा नहीं। यानी हमारी जो आयु है वो रह गई है, ऐसा नहीं। हम भोग लेते हैं उसको और फिर वो टूट जाती है, मतलब परिवर्तित होती है यानी कम हो जाती है। इस तरह से अपघात कहो या एक्सीडेंट कहो, वो हमको मानना पड़ेगा कि आयु परिवर्तनीय होती है, अपवर्तनीय, अनपवर्तनीय और अपवर्तनीय। इस तरह से दो प्रकार की आयु बताई गई है। अच्छा, किसी साधना जी महाराज तो कहूं कि जे अनपवर्ती न हो, जे अनपवर्ती न के एमा आयु नु काइम परिवर्तन ना थाय, ने जे अपवर्ती न होय, अपवर्ती न होय, अपवर्तनीय होय, तो एमा आयुष्य ओछु नथी थातु, पण जे जल्दी भोगी छे, क्वाइट जल्दी जल्दी भोगी लिए छे, बराबर मथन वंदन बाबजी। अब ये ज्योतिष जो बोलते हैं अपने को कि ये घाटी टल जाएंगी तब की आयुष्य बढ़ जाएंगी, या फिर आयुष्य आपकी इतनी है पर ये मंत्र तंत्र करे तो आपकी आयुष्य बढ़ जाएंगी, तो सब झूठा ही हो गया ना बाबजी। इस कोरोना काल ने तो बता ही दिया है कि ज्योतिषी हो कि ज्योति, वो जो वाणी है वो कितनी सच है, कितनी है ना। अगर ज्योतिषियों की वाणी हम अगर विश्वास कर लेते तो कोरोना के समय में उन्होंने नहीं बताया कि यहाँ कोरोना आने वाला है, नहीं बताया। ठीक है, थोड़ा बहुत ये काम धंधा चलता है, उनका भी पेट पलता है, और जो बेचारे थोड़े बहुत दुखी जीव होते हैं उनको थोड़ी बहुत सांत्वना मिल जाती है, उस अर्थ में ठीक है। बाकी आज मैंने किसी ज्योतिषी को हाथ नहीं बताया, ऐसा जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। मतलब जो दुख में जी रहे हैं प्राणी, बहुत दुखी है, तो उसको जैसे सांत्वना मिलती है, यानी हम जो एक जिस तरह से मंगल पाठ है हमारा, जैसे कोई बहुत दुखी है, बहुत तकलीफ में है, तो कहते हैं कि सब मंगल पाठ सुना दो, तो मंगल पाठ सुना दो तो निश्चित रूप से ये अश्रद्धा की बात नहीं है, ये श्रद्धा की ही बात है। लेकिन ये मंगल पाठ हमारे भावों की शुद्धि कराता है, उसका अर्थ ध्यान कम करता है। यानी जो सुन रहा है, पीड़ित है व्यक्ति, तो उस समय में क्या हो रहा है, उसका अर्थ ध्यान कम हो रहा है, वो मतलब मंगल पाठ की ओर उसका ध्यान होता है, किसी गुणी किसी गुरु की ओर उसका ध्यान जाता है, तो वो उसका मन अर्थ ध्यान से हट करके धर्म ध्यान की ओर जाता है। और उसकी जो अश्रद्धा है, उस जो अर्थ ध्यान है, वो जो मतलब तकलीफ है, उससे हट करके वो कुछ अच्छे भाव में आता है, तो उसकी उतने अंश में वेदना कम हो जाती है, और निश्चित रूप से जो भाव का प्रेषण है, संप्रेषण है, वो थोड़ा बहुत काम करता है। लेकिन ये दोरे धागे तंटे, ये सारी बातें जो है वो निश्चित रूप से कितने काम की है वो आप समझती है, ठीक बात है, उसके विषय में मैं क्या कहूँ। बहुत सुंदर, हाँ बोलो, किसी को और कुछ पूछना है, कैसे आज आपको कैसे लगा? वेरी नाइस साधना जी मैम, बहुत गुड, समरी सारी थी, वगैरह स्पष्ट थी। हाँ, तो मैं ये चाहती हूँ
कि ये दो अध्याय जो है हमारे, पहला अध्याय और दूसरा अध्याय, इन दोनों का भी एक साथ मैं अगले क्लास में पूछना चाहूँ तो आप लोग क्या चाहते हैं, क्या आपको अच्छा लगेगा? या इट विल बी गुड, लेकिन हाँ, लेकिन आपको इसके लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा मतलब लिखना हो गया है सबका, मैंने सबको लिखने के लिए कहा था, लिखना होगा जो नहीं अभी लिखानो इंग्लिश में। निश्चित रूप से आप सब मेरे कहने से नहीं, लेकिन आपके खुद की अपनी समझ से ये आप चाहते होंगे कि हम जो पढ़ रहे हैं ये स्थायी रहे हमारे भीतर में। यद्यपि हम इसको स्मृति में कितना ले सकते हैं कितना नहीं ले सकते ये बात अलग है, क्योंकि कुछ उम्र हो जाती है उसके बाद वो याद रखना थोड़ा कठिन होता है, लेकिन अगर हम सूत्र पढ़ते हैं तो उसके साथ हमको थोड़ा बहुत भी उसका अर्थ अगर स्मरण में आता है तो ये हमारी स्वाध्याय सार्थक होगी, हमारी स्वाध्याय ये सार्थक होगी। इसलिए इन दोनों अध्यायों को हम फिर से अच्छी तरह से, एक तो लिख करके पूरा करें, दूसरी बात इसका खूब अच्छी तरह से अध्ययन करें, पढ़ें, सबके पास किताबें ऑनलाइन भी हो सकती है और हार्ड कॉपी भी आपके पास हो सकती है, अब तो होगी ही, नहीं तो ऑनलाइन भी है, तो आप जरूर इसको लिखें और पढ़ें। अगले क्लास में हम दोनों अध्याय के क्वेश्चन, जिस तरह से ये दूसरे अध्याय के निकाले थे उसी तरह से दोनों अध्याय के क्वेश्चन मैं निकालूंगी। रीटा बहन, आप सारे जितने भी आज नए नए भी कुछ लोग आए हैं तो इन सब के नाम अगर मुझे आप दे देंगे तो मेरे व्हाट्सएप पर तो अच्छा रहेगा। हाँ रीटा बहन, सबके नाम मेरे को दे देना तो मैं नामोल्लेख पूर्वक मैं अगले इसमें पूछूंगी, ठीक बात है? और आज किसी को कुछ कहना है? थैंक यू साधना जी, मैं तुम्हें बहुत फाइन समझावो, वेरी नाइस, थैंक यू साधना जी, मैं ठीक है। तो मंगल पाठ सुना दूं? नमो अरहंतानं नमो सिद्धानं नमो आयरियानं नमो वज्जायानं नमो लोए सर्वसाहुनम्। एषो पंच नमोकारो सर्व पावप्पनाशनो मंगलानं च सर्वेशिं परमं हवै मंगलम्। गुरुदेव की आज्ञा चत्तारि मंगलम्, अरहंता मंगलम्, सिद्धा मंगलम्, साहु मंगलम्, केवली पन्नत्तोदमो मंगलम्। चत्तारी लोगुत्तमा, अरहंता लोगुत्तमा, सिद्धा लोगुत्तमा, साहु लोगुत्तमा, केवली पन्नत्तोदमो लोगुत्तमो। चत्तारी शरणं प्रवज्जामि, अरहंते शरणं प्रवज्जामि, सिद्धे शरणं प्रवज्जामि, साहु शरणं प्रवज्जामि, केवली पन्नत्तम धम्मं शरणं प्रवज्जामि। चार शरणा दुख हरणा सुख करणा और शरणा नहीं कोई, जो भवि प्राणी आदरे अक्षय अमर पद हो। ओम शांति शांति शांति। अच्छा एक प्रश्न पूछ रही हूँ कि अमर भारती जितने भी आप लोग इस क्लास में हैं